सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स छोड़िए, हिला छोड़िए। क्या दिक्कत क्या था? दिक्कत था कि 15-20 दिन पहले गर्दन में एक साइड में बाएं साइड में दर्द, बहुत परेशानी हो रही थी। सांस लीजिए, छोड़िए सांस, रिलैक्स, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स, रिलैक्स छोड़िए, हिला छोड़िए, बस रिलैक्स छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, पीछे पकड़ लीजिए, तो पीछे पकड़ लीजिए, हाँ, रिलैक्स, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, हमको नहीं लाए थे क्या? सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, छोड़िए। ये आपका कितना सेशन हुआ है यहाँ पे? यहाँ मेरा ठीक से डायरोपैक्टिक आज हम आपको दिए, अधिक कितना परसेंट आराम मिल गया? लगभग 70% ठीक हो चुका है। और जो जो सिम्टम